तो ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो देखो, ये क्या, एक लंबा सा गड्ढा है। अरे वाह, देखो बच्चों, इस लंबे से गड्ढे में ये क्या, ट्रैक्टर है। और ट्रैक्टर की छत पर ये देखो, यहाँ पर तो समी ने अपनी ट्रॉलियों को छत पर रखा हुआ है। देखो बच्चों, एक एक कर कर इनको निकालना होगा। और देखो, ये यहाँ से खाली नहीं जा पाएंगे। और देखो, इनकी ट्रॉली में हम मिट्टी भरकर भेज देंगे। पहले बच्चों, ये वाले ट्रैक्टर की बारी है। चलो, इसको हम बाहर निकालेंगे। पहले इसकी ट्रॉली को यहाँ रखेंगे। अब ट्रैक्टर को बाहर निकालते हैं। अरे वाह बच्चों, ट्रैक्टर को बाहर निकाल दिया। चलो, ट्रॉली को जोड़ देंगे। अरे वाह, ट्रॉली को भी जोड़ दिया बच्चों, बढ़िया से। अब फटाफट से इसकी ट्रॉली में मिट्टी भर देते हैं बच्चों, ताकि यहाँ से जाए तो खाली नहीं जाए इसकी ट्रॉली। कुछ ना कुछ सामान तो होना चाहिए। चलो, इसमें मिट्टी भर देते हैं बच्चों, इसलिए ये देखो। अरे वाह बच्चों, देखो, इसमें मिट्टी को भर दिया। और देखो, ये वाला ट्रैक्टर जाएगा। चलो ट्रैक्टर, तुम यहाँ से जाओ। अरे वाह बच्चों, देखो, एक ट्रैक्टर यहाँ से चला गया, बढ़िया से। अब देखो बच्चों, ये वाले ट्रैक्टर की बारी है। चलो, इसकी ट्रॉली को बच्चों पहले यहाँ पर रखना होगा। ट्रॉली को रख दिया। चलो ट्रैक्टर, तुम भी आ जाओ, तुमको बाहर निकालना होगा। अरे वाह बच्चों, बाहर निकाल दिया ट्रैक्टर को। चलो, इसकी ट्रॉली को लेकर चलेंगे। अरे वाह बच्चों, ये वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली में भी हम फटाफट से यहाँ से मिट्टी भर देंगे। ये देखो। अरे वाह बच्चों, देखो कितने बढ़िया से हम इसमें मिट्टी को भर देंगे। ये देखो। अरे वाह बच्चों, देखो, मिट्टी को भर दिया। और देखो, ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा। चलो ट्रैक्टर, तुम भी यहाँ से जाओ। अरे वाह बच्चों, यहाँ से एक ट्रैक्टर और चला गया, बढ़िया से, अपनी ट्रॉली को लेकर। और गड्ढे से हमने उनको निकाल दिया। अब बच्चों देखो, यहाँ पर ये वाला ट्रैक्टर है। और देखो, इसकी ट्रॉली को यहाँ पर रखेंगे पहले, छत से उतार कर। ये देखो। चलो ट्रैक्टर, तुम भी आ जाओ। अरे वाह बच्चों, ये वाले ट्रैक्टर को भी गड्ढे से बाहर निकाल दिया। चलो, इसकी ट्रॉली को लेकर आएंगे। ये रही ट्रॉली। अरे वाह बच्चों, ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली को जोड़ दिया हमने तो। इस वाले गड्ढे से ही बच्चों इसमें हम मिट्टी भर देंगे। ये देखो। अरे वाह, देखो बच्चों, हमने तो इसमें मिट्टी को भर दिया एकदम बढ़िया से। और देखो, ये वाला ट्रैक्टर भी ले जाने के लिए तैयार है। चलो ट्रैक्टर, तुम यहाँ से जाओ। चलो। अरे वाह बच्चों, एक ट्रैक्टर और चला गया यहाँ से। अब देखो बच्चों, ये वाले ट्रैक्टर की बारी है। और देखो, इसकी ट्रॉली इसकी छत पर रखी हुई है। चलो, इसको यहाँ पर रख देंगे और ट्रैक्टर को लेकर चलेंगे। चलो ट्रैक्टर। अरे वाह, चलो, इसको बाहर निकाल दिया बच्चों गड्ढे से। चलो, इसकी ट्रॉली लाते हैं। ये रही ट्रॉली। अरे वाह बच्चों, ट्रॉली को भी जोड़ दिया। और देखो, इसमें भी मिट्टी भर देंगे बच्चों। ये देखो, फावले से बच्चों गड्ढे से मिट्टी भरेंगे इसमें। ये देखो। अरे वाह, देखो बच्चों, इसमें मिट्टी को भर देंगे धीरे धीरे। अरे वाह बच्चों, ये वाले ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली में मिट्टी को भर दिया। और देखो, ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा। चलो ट्रैक्टर। अरे वाह बच्चों, एक ट्रैक्टर और चला गया यहाँ से। अब देखो बच्चों, यहाँ पर ये वाला ट्रैक्टर है और इसकी ट्रॉली ये देखो यहाँ पर रखनी होगी। ये देखो बच्चों, रख दिया ट्रॉली को। अब लेकर चलेंगे ट्रैक्टर को। चलो ट्रैक्टर। अरे वाह बच्चों, इसको बाहर निकाल दिया हमने। और देखो, इसकी ट्रॉली लेकर आएंगे। ये रही ट्रॉली। अरे वाह, यहाँ पर खड़ा करेंगे। चलो, थोड़ा सा आगे हो जाओ। और अब बच्चों, इसकी ट्रॉली जोड़ देंगे। अरे वाह बच्चों, ये वाले ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली को जोड़ दिया फटाफट से बच्चों। अब इसमें हम मिट्टी भरेंगे यहाँ से। देखो बच्चों, कितने बढ़िया से हम इसमें मिट्टी को भर देंगे। ये देखो। अरे वाह, कितने बढ़िया से बच्चों, हमने ये वाले ट्रैक्टर के पीछे भी ट्रॉली में मिट्टी को भर दिया, ये वाले गड्ढे से ही। और देखो, ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा। चलो ट्रैक्टर।
अरे बच्चों, एक ट्रैक्टर और चला गया यहाँ से। देखो, हमने तो यहाँ से सभी ट्रैक्टर को बाहर निकाल दिया ये वाले गड्ढे से। तो बच्चों, मजा आ गया वीडियो में। मिलते हैं अगली वीडियो में बच्चों। बाय बाय।